पहलिया कि वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन टेक्स प्लेस बाय थ्री वेज, बाय द प्रोग्रेसिव ग्रोथ ऑफ द थैलस एंड द सब्सिक्वेंट डेथ एंड डिके ऑफ द ओल्डर रीजन. ये मैंने कल भी डिस्कस किया था कि न्यू थैलस जो है, पिछला जो है वो ओल्ड जो पार्ट है वो डाई करते जाते हैं, न्यू पार्ट्स बनते जाते हैं, या फिर कोई पार्ट थोड़ा सा डाई करता है, डैमेज करता है, तो न्यू पार्ट खुद खुद डेवलप हो जाता है. ठीक है, जो कि एक्टिव पार्ट होता है, जो लाइव पार्ट होता है. By the multicellular gametophore from the superficial cell of the thallus, thallus का जो सबसे ऊपर वाला superficial cell होता है, वो gamete में convert हो जाता है, और gamete जो है, वो उसके अंदर सारे के सारे cell जो होते हैं, वो callus-like होते हैं, और उन सब में ये ability होती है, they can make a new thallus. By the formation of underground tubers. अंडरग्राउंड ट्यूबर जिसके स्टोरेज रीजन के अंदर ऑयल्स एंड स्टार्च ग्रेन्स प्रेजेंट होते हैं, जो ये थोड़े हार्ड हो जाते हैं, ये ग्रेन्स के साइडों वाले सेल जो हैं, तो वो ट्यूबर लाइक स्ट्रक्चर बना लेते हैं, एंड दीज सेल्स विल मेक अ न्यू थैलाई ऑफ द पैलिया. सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज आइदर बाय मोनोशियस, वी हैव बीन डिस्कस यस्टरडे. प्लांट इज आइदर मोनोशियस, मोनोशियस मीन बोथ male and female sex organ are present on same thallus. Or dioecious, it depend on the species, it may be dioecious or the monoecious. In dioecious, male and female sexual organs archegonia and 3D respectively, they are present on the different plants, okay, not on same plant. Sex organ are born dorsally on the midrib in two or more distinct row. In homothallic species, homothallic means dioecious, monoecious species, and heterothallic species mean the dioecious species. Okay. In homothallic species, antheridia are born behind the archegonial cluster. Like this diagram. Here, this is the homothallic species. This is the thalli superficial layer and the dorsal side, and there is antheridium, and this area is the archegonium, and behind the archegonium antheridia are formed. This is the homothallic species. Antheridia develop from the superficial. This is the development of antheridia. Antheridia, how antheridia develop from a superficial cell, dorsal side pe koi bhi upar uske cell jo hai, epidermal cell jo hai, that is a superficial cell. Theek hai, sabse upar wala jo cell epidermal cell hai, jo ki photosynthetic bhi hai, close to the apical cell. Theek hai, a mature antheridium is globose, wahan se ye develop hota hai. बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने रिक्सिया में स्टडी किया था कि सिंगल सेल की सबसे पहले ट्रांसवर्स ड्रियन होगी. ठीक है, एक सिंगल सेल जो है वो पहले ट्रांसवर्स ड्रियन से टू लेयर्स, टू सेल्स में डिवाइड होगा, एंड देन टू सेल्स, द बेसल सेल एंड द अपर सेल. अपर सेल अगेन रीडिवाइडेड इनटू टू बाय ट्रांसवर्स ड्रियन, एंड देन द वर्टिकल ड्रियन एंड एंटीक्लाइनल ड्रियन. यही हमारी सारी सिमेट्री है ना, सबसे पहले ट्रांसवर्स ड्रियन होगी. ठीक है, दो में डिवाइड हुआ, बेसल सेल अलहदा हो गया, और दूसरा सेल जो अपर सेल है उसने क्या बनाया, एंथ्रीडिया. अब एंथ्रीडिया जो है वो एंथ्रीडिया क्या करेगा, एंथ्रीडियल इनिशियल सेल जो अपर सेल है वो सबसे पहले ट्रांसवर्स डिवीजन करेगा, फिर वर्टिकल डिवीजन करेगा, एंटीक्लाइनल डिवीजन करेगा, और उसके बाद अंडरगो मल्टीपल डिवीजन ऑफ ट्रांसवर्स एंड वर्टिकल्स. ट्रांसवर्स डिवीजन के रिजल्ट में वो दो पार्ट्स बनाएगा, और उसके बाद जब वर्टिकल डिवीजन होगी तो उसके रिजल्ट में क्या होगा, उसकी एक्सटर्नल लेयर बनेगी. ठीक है, उसके जैकेट इनिशियल बनेगा लाइक दिस. दिस इज द एंथ्रीडियम. एंथ्रीडियम, ये मेच्योर एंथ्रीडियम है, ये इसकी क्या है, ये जैकेट लेयर है. ठीक है, ये जैकेट लेयर, ये इसके रिजल्ट में बनेगी.
Next, we will discuss about something more from a video. Okay, we are discuss development of the anthidia from this video. So, paleia ki case mein jo sexual reproduction hai, usme aapko kuch species monoecious milengi aur kuch species dioecious milengi. Monoecious species mein paleia epiphylla aata hai aur dioecious species mein paleia calcina aur paleia lisiana aata hai. So, monoecious mein basically kya hota hai? Anthridia aur archegonia same thallus mein present hoti hai aur dioecious mein anthridia aur archegonia different thallus mein present hoti hai. Anthridia are basically present singly. Okay, anthridia is single in this case and it is embedded in the thallus tissue on the dorsal side. Okay, and the archegonia are present in groups. Okay, anthridia is present singly and archegonia are present in groups on the dorsal surface and it is protected by an involucre which may be flap like. Okay. So, what happens in the case of anthridia, they develop singly. However, in the case of archegonia, they develop in groups and they are basically protected by an involucre. Anthridia ki case mein agar hum baat kare to anthridia singly present hote hain dorsal surface pe aur archegonia groups mein present hote hain dorsal surface pe aur ye ek involucre ke through protected hote hain. Okay, so this one is the portion of the thallus that is showing the location of anthridia and archegonia. So, anthridium in this case is single and it is embedded in a cavity. However, the archegonia are present in groups and they are protected by a involucre. So, this is basically the diagram showing the location of anthridia and the archegonia. Okay, now we will discuss about the development of anthridia. अच्छा बेटा ये देखिए, ये क्या है? Anthridial initial है, single cell, कोई भी superficial cell जो है, वो anthridial initial का काम करेगा. First transverse union हुई, ठीक है? पहले transverse union में नीचे वाला cell basal cell है, ऊपर वाला क्या है? Outer cell है. Then again transversely divided, second division भी transverse होगी, ठीक है? Primary stalk cell. बेसल सेल और ऊपर वाला प्राइमरी एंथीडियल इनिशियल ये किस तरह हुआ? अब ये जो डिवीजन होगी इसके अंदर दैट इज द वर्टिकल डिवीजन, ठीक है? ये दो डिवीजन में हो गया, ये एक सेल ट्रांसवर्स डिवीजन में, इसने मजीद ट्रांसवर्स डिवीजन की, ये दो ट्रांसवर्स डिवीजन होगी, एक ये और ये सेल. अब ये सेकेंड साथ ही उन्होंने दिखा दिए कि ये वर्टिकल डिवीजन भी साथ ही होगी. पहली दो ट्रांसवर्स है, एक ये ट्रांसवर्स हुई, ठीक है, दूसरी ट्रांसवर्स एक दो और ये तीन, जिससे ये बाकी में दो बने, ये क्या थी? तीसरी वर्टिकल डिवीजन हुई, ठीक है? वर्टिकल डिवीजन में ये प्राइमरी एंथीडियल इनिशियल है. नाउ अब इसमें क्या होगा? एंटीक्लाइनल डिवीजन होगी. मैंने एंटीक्लाइनल डिवीजन आप सबको बड़े अच्छे तरीके से बताई हुई है कि जो इसकी बाउंड्री के साथ साथ जब सेल बनेंगे तो ये एट लेयर बनेगी, ऑक्टेन बन जाएगा, ठीक है? तो इसे हम क्या कहेंगे? बाहर वाली जो लेयर इसकी बन रही है सेल्स की, दैट इज द जैकेट सेल, ठीक है? बाहर वाली एंटीक्लाइनल के रिजल्ट में जो सेल्स बनेंगे वो जैकेट सेल हैं. ये वाले जो प्राइमरी एंथीडियल सेल थे जिन्होंने अपनी एंटीक्लाइनल डिवीजन की और बाहर वाली लेयर्स बनाई, दैट आर द जैकेट सेल लेयर, ठीक. अब प्राइमरी एंड्रोगोनियल सेल जो है, जिसे हम प्राइमरी एंथीडियल सेल कह रहे थे, इन्होंने मल्टीपल डिवीजन करेंगे जिसमें ट्रांसवर्स भी होंगी, वर्टिकल्स भी होंगी, और एज अ रिजल्ट दीज एंड्रोगोनियल इनिशियल्स विल कन्वर्टेड इनटू हर एंड्रोसाइट्स. एंड्रोसाइट्स जो है, अब ये किसमें, ये क्या होंगे? मेटामोरफोसिस होगी यहाँ पे. यहाँ पे क्या होगी? मेटामोरफोसिस होगी और मेटामोरफोसिस के रिजल्ट में फ्लैजिलेटेड एंथीरोजोइट बनेगा. आपको मैंने पहले भी बताया था कि जो इसका न्यूक्लियस होता है इसके अंदर ज्यादातर वो ब्लेफेरोप्लास्ट के रिजल्ट में बनता है. ब्लेफेरोप्लास्ट में न्यूक्लियस जो है वो फ्लैजिलेटेड हो जाता है. न्यूक्लियस फ्लैजिलेटेड, न्यूक्लियस जो है वो एलंगेटेड हो जाएगा और उसके साथ दो फ्लैजेला जो ये न्यूक्लियस है, ठीक है, इसके साथ कुछ पोर्शन थोड़ा सा साइटोप्लाज्म का आएगा और बाकी ये दो फ्लैजेला है, ठीक है. दिस इज द मैच्योर एंथीरोसाइट. अब इसकी सुनते हैं कि ये क्या कह रही है. So what happens, the anthridia develops from a single anthridial initial cell.
ओके दैट एंथ्रीडियल इनिशियल बेसिकली डिवाइड्स इनटू टू सेल इट डिवाइड्स इनटू एन आउटर सेल एंड अ बेसल सेल द आउटर सेल डिवाइड्स ट्रांसवर्सली एंड गिव राइज टू अ प्राइमरी स्टॉक सेल एंड प्राइमरी एंथ्रीडियल सेल ओके देन द प्राइमरी एंथ्रीडियल सेल्स डिवाइड पेरिक्लिनली एंड दे विल गिव राइज टू outer ring of the jacket cells and the inner ring of the primary andragonial cells. What happens? The primary anthridial cells, these primary anthridial cells divide periclinally and they will form a layer of outer jacket cells and inner primary andragonial cells okay then the jacket cells will give rise to the jacket of the anthridium and the primary andragonial cells will further develop and they will further give rise to an androcyte and that androcyte contains antherozoid this is the antherozoid which consists of flagella that can swim in water so the development of anthridia takes place in this manner अच्छा जी अब anthridia जो है उसमें से antherozoid निकलेंगे कैसे ठीक है उसका dehiscence कैसे होगा they come out and a singly antherozoid is liberated from it यानी जब ये बाहर निकलेगा तो उनमें से सिंगल सिंगल करके एंथीरोसोइड जो है वो बाहर निकलेंगे अब नेक्स्ट हम पढ़ेंगे इसकी डेवलपमेंट ऑफ आर्चिगोनिया आर्चिगोनिया के अंदर पहली डिवीजन ट्रांसवर्स दूसरी भी ट्रांसवर्स उसके बाद उसमें बिल्कुल सेम वही वाली बात डेवलपमेंट की कि हमारी क्या होगी एंटी क्लाइनल डिवीजन होगी क्या होगी एंटी क्लाइनल डिवीजन होगी जैसे कि आर्चिगोनियल इनिशियल आया ठीक है आर्चिगोनियल इनिशियल सबसे पहले डिवाइड करेगा ट्रांसवर्सली और आर्चिगोनियल मदर सेल एंड दिस इज द स्टॉक सेल बेसल सेल यहाँ पे नहीं बन रहा है ये बात याद रखिएगा ये इसमें डायरेक्ट स्टॉक सेल बन गया इसलिए जो बेसल सेल वाली ट्रांसवर्स डिवीजन है वो खत्म हो गई ठीक है बेसल सेल वाली जो है ट्रांसवर्स डिवीजन वो नहीं हुई दूसरी ट्रांसवर्स डिवीजन आ गई डायरेक्ट स्टॉक सेल और आर्चिगोनियल सेल बना अब आर्चिगोनियल मदर सेल जो है ये आगे से फर्दर क्या डिवाइड करेगा इसने सबसे पहले जो है वो डिवाइड जब करना है ये आर्चिगोनियल इनिशियल आर्चिगोनियल मदर सेल स्टॉक सेल और उसके बाद इसने क्या कर जिस तरह उस एंथ्रीडियल मदर सेल में हुआ था कि पहली दो ट्रांसवर्स जब स्टॉक सेल बन गया तो उसके बाद वर्टिकल डिवीजन हुई थी अब इसमें स्टॉक सेल बनने के बाद नेक्स्ट डिवीजन जो है वो क्या हुई वर्टिकल हुई और उसके रिजल्ट में दो पेरिफेरल सेल बने दो वर्टिकल डिवीजन हुई ठीक है अब दो पेरिफेरल सेल जो थे इन्होंने अब आगे एंड ये पेरिफेरल सेल देखने में ऐसे नजर आ रहे हैं ठीक है प्राइमरी और दरमियान वाला सेल जो है वो क्या है एक्सियल सेल है दिस सेल विल मेक अ ओवा ठीक है यहां से क्या बनेगा एग बनेगा अब आगे जो है प्राइमरी एक्सियल सेल ठीक है प्राइमरी एक्सियल सेल से अब ये जो साइडों वाले पेरिफेरल सेल थे इन्होंने ट्रांसवर्स डिवीजन की ठीक है ट्रांसवर्स डिवीजन के रिजल्ट में मैंने बताया ना एक्सियल सेल किसका काम करेगा ओवा का काम करेगा ये नेक्स्ट सेल जो है जो पेरिफेरल सेल है ये नेक्स्ट सेल में नेक्स्ट सेल इनिशियल बनाएंगे और ये क्या है वेंटर इनिशियल बेसिकली ये वेंटर वेंटर सेल बनाएंगे और नेक इनिशियल जो है वो नेक बनाएंगे मिच्योर अगर हम आर्चिगोनियम देखें तो उसमें तकरीबन 8 जो है वो नेक केनाल सेल होते हैं और वेंटर सेल्स होते हैं ठीक है लाइक दिस ये नेक है ठीक है 1 2 3 4 5 6 6 जो है इसके अंदर क्या है नेक केनाल सेल है दीज आर द नेक केनाल सेल है नीचे वाला जो सेल के जो एग के ऊपर वाला सेल है इसको हम क्या कहते हैं वेंटर केनाल सेल इसको हम क्या कहते हैं वेंटर केनाल सेल वेंटर केनाल सेल जो है उसके डायरेक्ट नीचे क्या है एग
एट द टाइम ऑफ फर्टिलाइजेशन दीज ऑल सेल विल बी डिसॉल्व, ये सारे के सारे सेल डिसॉल्व होंगे, और ये दो ऊपर वाले अपर सेल जो से हैं, दिस इज द माउथ रीजन, ये ओपन होंगे और यहाँ से एंथीरोजोइट जो है वो मूव करता हुआ एग तक आएगा और यहाँ पे सिनगैमी होगी, ठीक है। उसके बाद cell will divide and और वेंटर इनिशियल सेल, जिससे नेक वाले पोर्शन का जैकेट बनेगा और वेंटर वाले पोर्शन का जैकेट बनेगा, नेक इनिशियल एंड द वेंटर इनिशियल, और जो सेंटर में सेल है प्राइमरी एक्सियल सेल वो डिवाइड करके बनाएगी प्राइमरी कवर सेल और सेंट्रल सेल। अगर आप इसका आर्चिगोनिया का स्ट्रक्चर देखें तो उसी ऑर्डर में ही डेवलपमेंट हो रहा है, यानी कि जो बाहर का जैकेट है वो कहाँ से डेवलप होगा, जो पेरिफेरल सेल है उनसे होगा। पेरिफेरल सेल में अभी दो बनेंगी, एक नेक इनिशियल जो कि बाहर का नेक का जैकेट बनाएंगी, और एक आपका वेंटर इनिशियल है जिससे आपका वेंटर का जैकेट बनना है, ठीक है। फिर आपका जो सेंट्रल का पोर्शन है प्राइमरी एक्सियल सेल से आपका क्या बनना है, पहले प्राइमरी कवर सेल बनना है, तो इससे आपका कवर सेल, नो दैट इन द केस ऑफ ब्रायोफाइट water is essential for fertilization, okay. So what happens, the neck and the winter canal cell disintegrate to form a mucilaginous mass, the absorption of the water creates a wide passage for the entry of the antherozoids fuses with the egg and it will form a zygote. So the process is very simple, that what happens, yahan tak aapko samajh lagi hai कि नेक एंड वेंटर कैनाल सेल डिसइंटीग्रेट, मैंने बताया ना ये डिसॉल्व हो जाएंगे और ये क्या बनाएंगे, म्यूसिलेजिनस मैस। उसके बाद वो क्या करेंगे, एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर क्रिएट अ वाइड पैसेज फॉर एंट्री ऑफ एंथीरोजोइट, और एंथीरोजोइट बाद में क्या करेगा, फ्यूज कर जाएगा एग के साथ और उसके रिजल्ट में क्या बनेगा, जायकोट बनेगा। अब आगे हमने स्पोरोफाइट की डेवलपमेंट पढ़नी है कि डेवलपमेंट इसकी कैसे होती है, दैट विल डिस्कस हेयर। The neck and the winter canal cell disintegrate. It will form a clear passage. The antherozoid will enter in that passage and it will fuse with the egg to form a zygote. So fertilization ke case mein kya hota hai? Neck canal cell aur winter canal cell disintegrate ho jate hain. Ek clear passage create ho jata hai jisse ki antherozoid swim karte hue aata hai aur egg se fuse karta hai aur jisse zygote ka formation hota hai. Next step is the as zygote is formed, so a diploid structure is formed from which the sporophytic phase will start, and the sporophyte is diploid in nature always. Now we will discuss about the development of the sporophyte in the case of palea. So what happens, you are having a zygote which is diploid in nature. That zygote will divide into two cell, epibasal cell and the hypobasal cell. The hypobasal cell will not divide later and it will remain as a suspensor, which is haustorial in nature. However, the epibasal cell will divide further to form a four cell quadrant. Later on, it will further divide and it will... Yeah, dekhiye, zygote jo hai, ye two end structure hai. फर्स्ट वीएन ऑलवेज ट्रांसवर्स, ये बात याद रखिएगा, बहुत कम होता है कि वेंट्रल वीएन होती है, वर्टिकल वीएन होती है। मैंने बात आपसे पहले भी डिस्कस की हुई है कि जब भी डेवलपमेंट हो, चाहे जायगोट की है, एंथ्रीडिया बनना है, आर्चिगोनिया बनना है, फर्स्ट वीएन ऑलवेज इज द ट्रांसवर्स। एपिबेसल ऊपर वाले सेल को कहेंगे, नीचे वाले सेल को हम हाइपोबेसल सेल कहेंगे, ये पिछले हमने रिक्सिया में भी स्टडी किया था। देन सेकेंड वीएन विल बी द वर्टिकल, सेकेंड वीएन वर्टिकल हुई और इसके रिजल्ट में क्वाड्रेंट बन गया, ठीक है। एंड क्वाड्रेंट जो हाइपोबेसल सेल है, दिस विल बी वर्क एज द सस्पेंसर, सस्पेंसर भी कह सकते हैं, स्टोरियम भी कह सकते हैं, स्टॉक सेल भी कह सकते हैं, बेसल सेल भी कह सकते हैं। बेसिकली ये बेस है जिसने क्या बनानी है, फुट, जैसा फुट सीटा कैप्सूल, ये सस्पेंसर सेल ने क्या बनाना है, फुट बनाना है। अब एट सेल एम्ब्रियो हो गया यहाँ पर, ठीक है, क्वाड्रेंट मीन एट सेल एम्ब्रियो। उसके बाद इनमें डिफरेंट एंटीक्लाइनल वीएंस होंगे,
क्वाड्रेंट के अंदर एंटीक्लाइनल डिवीजन होगी। फर्स्ट एंटीक्लाइनल डिवीजन क्या बनाएगी? एम्फीथीशियम। सेकंड एंटीक्लाइनल डिवीजन जो है वो क्या बनाएगी? इसका इसकी जैकेट लेयर बनाएगी। अब ये अंदर वाला जो लेयर है दैट विल मेक अ एंडोथीशियम, ठीक है। जब इसने एंटीक्लाइनल डिवीजन करनी है तो बाहर वाली लेयर क्या बन जाएगी? एम्फीथीशियम, जो कि बाद में फुट और स्टॉक यानी फुट एंड सीटा को बनाएगी, ठीक। अब इसको हम देख लेते हैं। Will form an 8-celled embryo, and out of which the upper cells of the 8-celled structure will give rise to the amphitheecium and the endothecium. Okay, the upper cells of the 8-celled embryo will give rise to an amphitheecium and endothecium. The amphitheecium will basically form the capsule jacket. And the endothecium will form the sporogenous tissue that contains spore and elater. However, the lower cell. अच्छा, spores और elaters क्या होते हैं? Elaters thread-like structure होते हैं जो कि sporophyte के अंदर present होते हैं, and that will be important for the dispersal of the spore. The movement of the elaters. Elaters, some elaters are attached at the base, and some elaters are freely moving in a sporophyte. And both elaters are the sterile in nature. Sterile, sterile का मतलब क्या है? कि वो reproduction में help नहीं करेंगे, ठीक? Reproductive nature नहीं है, ठीक है? But they help in the reproduction and they will make the amphitheecium will basically form the capsule jacket and the endothecium will form the sporogenous tissue that contains spore and elater. However, the lower cell of the 8-celled embryo will give rise to foot and seta. Okay, the 8-celled embryo consists of some cells. The upper cells, the cells of the upper tier, will be give rise to the amphitheecium and the endothecium from which capsule will develop. इसमें तीन चीजें प्रेजेंट होती हैं, फुट, सीटा एंड कैप्सूल। तो फुट और सीटा नीचे वाले सेल से बन रहा है, कैप्सूल जो ऊपर वाले सेल है 8-celled embryo के उनसे बनेगा, ठीक है। उसके बाद जो सेल्स होते हैं स्पोरोजिनस टिश्यू के, वो बेस पे स्टेराइल होते हैं और वो एक क्लस्टर बना लेते हैं। तो उन सब आपका कैलिप्टर भी प्रेजेंट है। आप अपना माइक ऑफ करें। स्ट्रक्चर ऑफ मैच्योर स्पोरोफाइट, ये बाहर वाले जो सेल है इसके एंडोथीशियम, इन्होंने स्पोर्स बनाना है प्लस इलेटर्स। दीज आर द इलेटर्स। इलेटर्स आर द स्टेराइल थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स, ठीक है। और ये मल्टी सेलुलर थ्रेड होते हैं, सिंगल लेयर ऑफ सेल है, ठीक है, और स्टेराइल है। इनका काम क्या, इनकी मूवमेंट ऐसे है जस्ट लाइक हेयर, और इनकी मूवमेंट की वजह से, प्रोपेलिंग मूवमेंट की वजह, स्पोर जो है वो क्लिप्टा के थ्रू बाहर आ जाते हैं। जो एम्फीथीशियम है, एम्फीथीशियम ने क्लिप्टा बनाया है, ठीक है। दिस इज द क्लिप्टा, दिस इज द सीटा एंड दिस इज द फुट, और ऊपर वाला पार्ट क्या है इसका? कैप्सूल है। Well,
mature sporophyte in the case of palea. So this one is the sporophyte of the palea that consists of three basic structures, foot, seta, and capsule. This globular structure is the capsule. Okay. और आप ये इसकी ओरिजिनल स्ट्रक्चर भी देख लें, ये आपका प्रैक्टिकल भी साथ ही है कि प्रैक्टिकल में आपको ये बाहर अंदर की तरफ जो है ये स्पोरोजिनस टिश्यू है, ठीक है। ये बेसल पार्ट की जो छोटे छोटे ब्लैकिश पोर्शन नजर आ रहे हैं आपको, ये क्या है, ये इलेटस है, ये डार्क कलर के पोर्शन, दीज आर द इलेटस है। और ये वाला हिस्सा इसका इतना इलोंगेटेड जो है ये सीटा का है, ये नरिशिंग पोर्शन है जो फूड से फूड ले रहा है और ये नरिश कर रहा है किसको, कैप्सूल को नरिश कर रहा है। बाहर वाली ये वाली जो लेयर है दिस इज द जैकेट लेयर, और ये वाले जो आर्म लाइक स्ट्रक्चर्स हैं दीज आर द इन्वॉल्वर। सो व्हाट हैपेंस, एज वी हैव डिस्कस्ड अर्लियर दैट द 8 सेल्ड एम्ब्रियो विल गिव राइज टू द अपर मोस्ट सेल्स ऑफ द 8 सेल्ड एम्ब्रियो विल गिव राइज टू द कैप्सूल फ्रॉम व्हिच द एम्फीथीशियम एंड द इंडोथीशियम इज कॉल्ड एज द इलेटर ऑफ 4. Okay, the elater in the case of palea are having the spiral thickening bands. You can see the spiral thickening bands very clearly in the microscope. And the sporophyte is protected by a protective covering, which is. ये देखे बेटा, ये अगर हम आगे चलते हैं थोड़ा सा, ये thickening आपको नजर आ रही है, these are the elaters, ये hair like structures हैं और ये पूरे स्पोर्स के साथ इनके आसपास आगे पीछे पड़े हैं और इनकी थ्रिलिंग मूवमेंट की वजह से, इनके अंदर जो थिकनिंग है वो स्पाइरल है, इनकी थ्रिलिंग मूवमेंट की वजह से स्पोर जो उनसे हैं वो दे कम्स आउट, ठीक। और जब ये बाहर आते हैं उसके बाद जर्मिनेट करते हैं उसके ऊपर, सेल्स बहुत ही बेसिक है, 4 वॉल्ड डिहिसेंस है पेलिया के केस में, और जैसे ही ये डिहिसेंस होगा कैप्सूल बर्स्ट करेगा, स्पोर्स आपके रिलीज हो जाएंगे और ये स्पोर जर्मिनेट करते ही नए गैमेटोफाइट प्लांट का फॉर्मेशन करेंगे। सो इस तरीके से पेलिया के केस में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल, और इसके बाद दोबारा से न्यू गैमेटोफाइट जो है वो डेवलप हो जाएगा, इस तरीके से अपनी ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन जो है वो करते रहते हैं, ठीक है। पेलिया इज कंप्लीटेड नाउ, नाउ वी विल डिस्कस आवर नेक्स्ट टॉपिक टुमारो।